नमस्कार फ्रेंड, मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल देव रोहिला टेक्निकल गुरु में। और दोस्तों, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए देव रोहिला टेक्निकल गुरु को और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए, ऑन कीजिए बेल आइकन नोटिफिकेशन को दोस्तों। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। आज की जो जानकारी, आज की जो न्यूज़ है वो दोस्तों ये है कि आज हम अपना जियो फ़ोन लेके आ चुके हैं दोस्तों। ये आपके सामने दिखाई दे रहा है। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, हम जियो फ़ोन लेके आ गए हैं अपना। 2 फ़ोन लेके आए हैं दोस्तों, जिसमें से हम एक फ़ोन की अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाना चाह रहे हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, जियो फ़ोन की अनबॉक्सिंग हो गई है दोस्तों। ये आपके सामने है फ़ोन, जियो फ़ोन जो हमारे हाथ में है दोस्तों। ये हमारे हाथ में है जियो का फ़ोन। आपको इसको ओपन करके हम दिखाने जा रहे हैं दोस्तों देखिए जियो फ़ोन जियो फ़ोन को हम ओपन कर रहे हैं दोस्तों। इसके बॉक्स को हम ओपन कर रहे हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसको बॉक्स ओपन हो रहा है दोस्तों। इसका बॉक्स ओपन होने के बाद में दोस्तों ये देखिए फ़ोन हमारे हाथ में आ गया है दोस्तों। तो ये है जियो का फ़ोन। काफ़ी अच्छा खासा फ़ोन दिख रहा है दोस्तों। अब इस बॉक्स के अंदर दोस्तों क्या क्या मिलेगा आपको वो बता देते हैं। इस बॉक्स के अंदर एक चार्जर मिलेगा, देखिए जो हमारे हाथ में है। ये देखिए, ये चार्जर है इसके अंदर। और दोस्तों एक बैटरी आएगी इसके अंदर, जो हम इस फ़ोन के अंदर लगा के यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये बैटरी 2000 mAh की बैटरी है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमने फ़ोन को ऑन कर लिया है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, फ़ोन को ओपन कर लिया है। अब इसके अंदर देखिए सिम पहले से ही लगी हुई आएगी दोस्तों। जैसे आप वहाँ से लेके आएंगे तो एक्टिवेट हो जाएगी वहाँ से। तो सिम लगी हुई है, इसमें मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। मेमोरी कार्ड स्लॉट है इसके अंदर दोस्तों। और बैटरी हमने इसके अंदर लगा दी है। इस फ़ोन को ओपन कर रहे हैं दोस्तों। तो देखते जाइए, हम ये फ़ोन ओपन करके कर दिया है। इसको वापस से बंद कर रहे हैं दोस्तों। इसको बंद करने के बाद में इसको ऑन करेंगे दोस्तों, स्विच ऑन करेंगे इसका। जैसे इसका स्विच ऑन करेंगे दोस्तों, थोड़ा टाइम लगेगा इसमें ऑन होने में। ये देखिए दोस्तों, ऑन होने में टाइम लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये फ़ोन हमारे हाथ में आ गया है दोस्तों। तो इस फ़ोन में कोई कमी नहीं है दोस्तों। ये देखिए ऑन हो रहा है फ़ोन। इसको ऑन होने के बाद में दोस्तों ये देखिए, जब हम इससे कॉल करेंगे तो कॉल नहीं हो पाएगी दोस्तों, क्योंकि इस फ़ोन को अपडेट करना पड़ेगा सबसे पहले दोस्तों। तो सबसे पहले अपडेट करने के लिए इसको दोबारा से रीस्टार्ट करना होगा दोस्तों। ये देखिए, हम इस फ़ोन को रीस्टार्ट कर देते हैं दोबारा से। ये हमने इसको रीस्टार्ट कर दिया है और उसके बाद में थोड़ा टाइम लगेगा ओपन होने में। तो आप देखते रहिए वीडियो को। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको वापस से ऑन कर लिया है। ये फ़ोन है देखिए दोस्तों। तो देखते रहिए इस फ़ोन को दोस्तों। इस फ़ोन के अंदर क्या क्या फ़ीचर्स हैं ये देखिए। दोबारा से हमने इसको ऑन कर लिया है। ये हमारे हाथ में, इसको वापस से ऑन करके हम दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए, ये जो फ़ोन है ये हमारे हाथ में है दोस्तों। इसके अंदर कैमरा है, क्या क्या ऑप्शन है इसके अंदर हम आपको बता देते हैं दोस्तों। इस फ़ोन के अंदर दोस्तों HD वीडियो कॉल और वॉइस कॉल दोनों कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इस फ़ोन की जो स्क्रीन है, डिस्प्ले है, वो है 2.4 इंचेज इसकी डिस्प्ले है दोस्तों। और TFT स्क्रीन है दोस्तों इसकी। और दोस्तों इसमें 2 मेगापिक्सल कैमरा और फ्रंट कैमरा इसका VGA है और बैक कैमरा इसका 2 मेगापिक्सल का है दोस्तों। और दोस्तों इसमें वाईफाई की कनेक्टिविटी भी है। इसी के साथ दोस्तों इसमें काफ़ी सारी लैंग्वेजेज हैं दोस्तों, मल्टी लैंग्वेज हैं। तो आपको इसी जो भी आपको लैंग्वेज अच्छी लगे वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। 4G इंटरनेट ब्राउजिंग है इसके अंदर दोस्तों। 2000 mAh की इसकी बैटरी है दोस्तों। बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा रहेगा इसका। 2000 mAh की बैटरी है तो दोस्तों। और इसके अंदर दोस्तों वायरलेस FM रेडियो भी है दोस्तों। ये FM रेडियो वायरलेस इसके अंदर। GPS भी है दोस्तों, ब्लूटूथ भी है इसके अंदर दोस्तों। 512 MB की इसके अंदर दोस्तों रैम बताई जा रही है इसके अंदर। ये देखिए 512 MB की रैम है और 4 GB की मेमोरी है दोस्तों इसके अंदर में। स्टोरेज कैपेसिटी 4 GB है। और सबसे अच्छी बात इसके अंदर एक ऑप्शन और है दोस्तों, वॉइस असिस्टेंट। यानी कि इसके द्वारा हम हमारे फ़ोन में जो भी कॉन्टैक्ट जो सेव हैं उसका नाम लेंगे और बोलेंगे कॉल, जैसे जिसका भी नाम हो वो नाम लेंगे और कॉल बोल के उसका नाम लेते ही उसके पास कॉल ऑटोमेटिक मिल जाएगा दोस्तों। तो ये थे जो दोस्तों जियो फ़ोन के फ़ीचर। अब दोस्तों इसके साथ ही आपको 153 रुपये का रिचार्ज हर महीने करवाना पड़ेगा दोस्तों। इस 153 के रिचार्ज में आपको क्या मिलेगा दोस्तों? 153 के रिचार्ज में आपको 0.5 GB पर डे लिमिट के हिसाब से हाई स्पीड डाटा मिलेगा और अनलिमिटेड वॉइस कॉल मिलेंगे दोस्तों उसके अंदर। दोस्तों ये था जियो का प्लान, जियो का फ़ोन।
और दोस्तों आपको ये फ़ोन और इसके अंदर आप दोस्तों मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो 128 GB तक का मेमोरी स्लॉट्स भी है इसके अंदर दोस्तों। एक्सपेंड कर सकते हैं 128 GB तक इसकी मेमोरी दोस्तों। तो दोस्तों आप देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल देव रोहिला टेक्निकल गुरु को इसी प्रकार के और टेक न्यूज़ सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों। और अगर अभी तक आपने हमारा वीडियो चैनल यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल देव रोहिला टेक्निकल गुरु को। धन्यवाद। जय हिंद जय भारत। नमस्कार फ्रेंड, मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल देव रोहिला टेक्निकल गुरु में। और दोस्तों अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए देव रोहिला टेक्निकल गुरु को और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए, ऑन कीजिए बेल नोटिफिकेशन को दोस्तों। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। आज की जो जानकारी, आज की जो न्यूज़ है वो दोस्तों ये है कि आज हम अपना जियो फ़ोन लेके आ चुके हैं दोस्तों। ये आपके सामने दिखाई दे रहा है। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए हम जियो फ़ोन लेके आ गए हैं, अपना 2 फ़ोन लेके आए हैं दोस्तों, जिसमें से हम एक फ़ोन की अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाना चाह रहे हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों जियो फ़ोन की अनबॉक्सिंग हो गई है दोस्तों। ये आपके सामने है फ़ोन, जियो फ़ोन जो हमारे हाथ में है दोस्तों। ये हमारे हाथ में है जियो का फ़ोन। आपको इसको ओपन करके हम दिखाने जा रहे हैं दोस्तों देखिए जियो फ़ोन जियो फ़ोन को हम ओपन कर रहे हैं दोस्तों। इसके बॉक्स को हम ओपन कर रहे हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इसको बॉक्स ओपन हो रहा है दोस्तों। इसका बॉक्स ओपन होने के बाद में दोस्तों ये देखिए फ़ोन हमारे हाथ में आ गया है दोस्तों। तो ये है जियो का फ़ोन। काफ़ी अच्छा खासा फ़ोन दिख रहा है दोस्तों। अब इस बॉक्स के अंदर दोस्तों क्या क्या मिलेगा आपको वो बता देते हैं। इस बॉक्स के अंदर एक चार्जर मिलेगा, देखिए जो हमारे हाथ में है। ये देखिए ये चार्जर है इसके अंदर। और दोस्तों एक बैटरी आएगी इसके अंदर जो हम इस फ़ोन के अंदर लगा के यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये बैटरी 2000 mAh की बैटरी है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमने